ने अपनी डॉक्टरेट कंप्लीट कर ली थी और जो वो गाना है वो गाना आज़ादी के आंदोलन के दौरान ही पैदा हुआ और बाद में नारी मुक्ति का वो गाना बन गया। कमला भसीन वगैरह का नाम आप लोग जानते होंगे कि पितृसत्ता के खिलाफ लोग आज़ादी की बात करते थे। आज़ाद देश में आज़ादी की बात करने में कोई बुराई नहीं है, दिक्कत ये है कि उसको गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है लोगों के दिमाग में। जिसको आज़ादी पसंद है वो आज़ादी की बात करेगा, जिसको गुलामी पसंद है वो मोदी मोदी करेगा। सीधी सी बात है। तो वो यूनिवर्सिटी के अंदर या अलग अलग आंदोलनों में वो गाना गाया जाता है जिसका मुख्य उद्देश्य होता है लोगों के भीतर विचार को पैदा करना, लोगों के अंदर जोश भरना और इस समझ के साथ कि हम देश से आज़ादी नहीं मांग रहे हैं, देश के भीतर जो हमारी समस्याएं हैं हम उससे आज़ादी चाहते हैं। आप महंगाई से आज़ादी चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं? चाहते हैं। आप बेकारी से आज़ादी चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं? चाहते हैं। यही गाना हम गाते थे, लेकिन ना अब हमारे हाथ में डफली है, ना अब मैं यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट रहा हूँ और ना जो है देश की वैसी परिस्थिति है, क्योंकि अक्सर हम ये गाना आंदोलनों में गाते हैं। फिर भी हमारे बड़े भाई हैं, मित्र हैं। और जब मैं पहली बार मुंबई आया था, जब ईंटा पत्थर चला करता था हमारे ऊपर, तो हमारे प्रोग्राम को इन्होंने कराया, जिनमें शामिल हुए थे। तब से ही हमारी मित्रता है, उनका आग्रह है, इसलिए मैं 2-4 बात आपके सामने रखता हूँ। अरे हम क्या चाहते? आज़ादी है, हक हमारी आज़ादी, आज़ाद देश में आज़ादी, आज़ाद देश में आज़ादी, महिलाएं मांगे आज़ादी, महिलाएं मांगे आज़ादी, तो मैं भी बोलूं आज़ादी, तो तुम भी बोलो आज़ादी। अरे जातिवाद से आज़ादी, तो संघवाद से आज़ादी, हम लेके रहेंगे आज़ादी। अरे गरीबी से आज़ादी, तो भुखमरी से आज़ादी, है हक हमारी आज़ादी, है जान से प्यारी आज़ादी, है प्यारी प्यारी आज़ादी, तो मिलकर बोलो आज़ादी। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।